एक हरे भरे जंगल में एक नन्हा सा तोता रहता था। उसका नाम था मिठू। मिठू बहुत ही चंचल था, लेकिन एक आदत बहुत खराब थी। वह बिना सोचे समझे सबकी नकल कर देता था। एक दिन जंगल में आग लग गई। सभी जानवर घबरा गए। हाथी चिल्लाया, भागो भागो। तोता भी वही बोलने लगा, भागो भागो। लेकिन उसे पता नहीं था कि किस तरफ भागना है। उसी समय एक बूढ़ा कछुआ बोला, शांत रहो, नदी की तरफ चलो, वहां सुरक्षित है। तोते ने फिर से नकल की, नदी की तरफ चलो। इस बार उसने सिर्फ बोला ही नहीं, बल्कि सोचकर सही दिशा में उड़ान भी भरी। सभी जानवर नदी के पास पहुंच गए और बच गए। आग बुझने के बाद जंगल में शांति लौट आई। तब मिठू को समझ आया कि सिर्फ बोलना नहीं, समझना भी जरूरी है। उस दिन के बाद मिठू नकल तो करता था, लेकिन पहले सच और सही बात पहचानता था।